अभी हम जा रहे हैं मार्केट। तो मेट्रो से जाएंगे, देखते हैं मेट्रो या ऑटो जो भी हमें कंफर्टेबल लगेगा हम उसी से जाएंगे। थोड़ी शॉपिंग करनी है स्वाति। जैसे ही घर से बाहर निकले चलते हैं तो बाहर काफ़ी धूप थी और गर्मी भी काफ़ी थी। फिर हम लोगों ने डिसाइड किया चलो हम मेट्रो से जाते हैं। वहाँ से हमने रिक्शा लिया घर के पास से मेट्रो स्टेशन तक के लिए, क्योंकि मार्केट वगैरह जाना मेट्रो या फिर ऑटो ये दोनों ही ठीक है। गाड़ी से जाने में बड़ी दिक्कत होती है और गाड़ी पार्किंग की दिक्कत होती है एक तो, और दूसरा होती है वहाँ पर ये बच्चे 1-2 घंटे रुक नहीं सकते, क्योंकि मार्केट जाते हैं तो इतना टाइम तो लगता ही है 2 से 3 घंटे। तो हम पहुँच गए मेट्रो स्टेशन पर। मेट्रो में रश बिल्कुल नहीं था और बिल्कुल साफ़। मेट्रो तो वैसे ही बहुत साफ़ होती है और लोग भी काफ़ी डिस्टेंस से बैठे हुए थे और हमें कोई दिक्कत नहीं मिली। जाते ही हमें सीट भी मिल गई और आराम से हम लोग गए। मेट्रो से बाहर निकले तो मौसम बड़ा अच्छा था। मौसम क्लाउडी था, बारिश का हो रहा था बिल्कुल, और बस ऐसा लग रहा था बारिश अभी आने वाली है। और बिल्कुल ठंडी हवाएं चलने लगी। कहाँ तो इतनी गर्मी थी और कहाँ बिल्कुल ठंडा हो गया मौसम। अब हम जा रहे हैं लाजपत नगर से सरोजनी वाली मेट्रो की तरफ। नहीं नहीं नहीं, तो फिर क्या हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। अभी हम ट्राई करते हैं, देखते हैं, वरना हम लाजपत नगर मार्केट ही जाएंगे। मौसम अच्छा हो गया है, अभी बारिश का हो रहा है, गर्मी भी कम है। थोड़ा घूम फिर आते हैं, मैंने सोचा अभी फ्री है थोड़ा, घर से खाना वाना बना के मैं आ गई थी। लाजपत नगर मेट्रो स्टेशन के बाद हमने ली दूसरी वाली मेट्रो, पिंक लाइन वाली मेट्रो। तो मेट्रो बिल्कुल अंदर से साफ़ सुथरी थी। बिल्कुल खाली थी। जैसे ही हम मेट्रो से बाहर निकले तो बहुत तेज़ बारिश हो रही थी।
हम लोग फिर मार्केट गए। कोई बात नहीं, बारिश में भीगने का मज़ा भी एक अलग ही है और गर्मी से थोड़ी राहत मिलती है। तो हम लोग मार्केट गए। स्वाति ये देख, ये देख, हम लोगों को लगता है कि ब्रांडेड चीज़ें अच्छी होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कई बार हम लोकल चीज़ें भी इतनी अच्छी मिलती हैं कि हम उन्हें लिए बिना नहीं रह सकते हैं। मुझे तो अच्छी लगे, बैग वगैरह के कलेक्शन बहुत अच्छा था। बारिश काफ़ी तेज़ हो रही थी तो हम लोग भी ज़्यादा कुछ ले नहीं पाए। फिर ऑटो मौसम में तो मज़ा आता है शॉपिंग